Our next topic is storage classes in C language. Generally, storage classes की बात करें, storage class proper related and related to variable declarations of variables. It is nowhere related to functions. Still, we are discussing storage class at that time because जब मैंने आपको variable discuss की थे, variable discussion time पर storage classes के all property practically explain करना possible नहीं था because storage classes को properly test करने के लिए required क्या हुआ? Concept of function. That's why we are explaining storage classes during functions with examples. Like that. First of all, storage classes को समझने से जस्ट पहले आपको पता होना चाहिए storage classes को introduce करने का जस्ट purpose क्या है. Storage classes is a property related to variable declarations. जब भी आप किसी variable को define करोगे C language के अंदर variables के respect में compiler के लिए total 7 information supply करना है available होना compulsory. What are those 7 information related to any variables? किसी भी variable के respect में total 7 property record है first one. What is the size of variables? Means how many bytes are required for any variables. Next property is which types of contents can be stored by that variables. Third information, what is the range of stored values inside any variables. Fourth one, what is the default value of given variables. Next fifth one, what is the storage place or where the variables are created inside memory locations. Next property about variables, scope and life. Scope means a place where we can access value of the variables. Last property, life. Life means memory existence of any variables, where the variables are created and whenever variables are deallocated, like that. 7 property. For examples, suppose that we are having some variable something x. अगर आपके पास simply only variable name available है, केवल variable names के basis पर identify करना possible means इस variables के लिए currently कितने bytes allocated होंगे. First required property क्या है regarding that variables? What is the required size or size of the variables? इस variables के respect में size property की बात करें हम हो सकता है किसी variable का size क्या only 1 byte, maybe only 2 bytes, maybe 4 bytes and so on. Next one, size के अलावा other required property क्या हुआ? Means suppose that अगर आपको बोल दिया जाए इस variable x का size क्या 4 byte, फिर भी आपके लिए बताना possible इस variables के अंदर किस type के contents store करना possible हुआ? Which types of contents are allowed for that variables, means types of contents or types of stored data, data or contents, means इस variable के अंदर किस type के contents और data को store करना possible. Contents means like that, maybe whole numbers, maybe characters, maybe decimal numbers and so on. नेक्स्ट वन, केवल वेरिएबल नेम्स के बेसिस पर ऐसा कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं जिसके बेसिस पर आइडेंटिफाई करना पॉसिबल हो एक्स के अंदर किस टाइप का डेटा स्टोर करना पॉसिबल है. नेक्स्ट थर्ड रिक्वायर्ड प्रॉपर्टीज और एसोसिएटेड इंफॉर्मेशन. थर्ड प्रॉपर्टी मींस व्हाट इज द रेंज ऑफ वेरिएबल. सपोज दैट अगर आपके पास एक्स का साइज अवेलेबल है, साइज मींस कितना है, सपोज दैट 4 bytes, फिर भी किसी भी पर्सन के लिए डायरेक्टली केवल साइज के बेसिस पर ऑब्जर्व करना पॉसिबल इस वेरिएबल के अंदर किस रेंज का डेटा स्टोर करना पॉसिबल है. For example, integer के respect बात करें, in 64 bit और 32 bit compiler, integer का size क्या होता है, 4 bytes. In case of float, float का भी size क्या, also 4 bytes. लेकिन दोनों के size कैसे हैं, same. लेकिन दोनों के range कैसे हैं, different, different. तो किसी variable का size क्या हुआ, completely depends upon data types. Then किसी variable के अंदर किस range का data store करना possible, again this is property associated to a variables, means range of the variable. Same property we are discussing during variable declaration. Range may be -128 to +127, may be 0 to 255 in case of unsigned character, may be -3 to 7682, 32767 and so on. Next one, इसके अलावा other required associated properties क्या होंगे?
व्हाट इज द डिफॉल्ट वैल्यू, मीन्स करेंटली आपके पास कोई वेरिएबल नेम अवेलेबल, देन केवल वेरिएबल नेम के बेसिस पर ऑब्जर्व करना पॉसिबल इस वेरिएबल के अंदर किस मीन्स इसका स्टोर डिफॉल्ट वैल्यू क्या, व्हाट इज द डिफॉल्ट वैल्यू, मे बी गार्बेज, मे बी जीरो और मे बी नॉट एप्लीकेबल और नॉट अवेलेबल, मे बी जीरो और मे बी गार्बेज, पॉसिबल केसेस आर और मे बी नॉट एप्लीकेबल, नॉट एप्लीकेबल मीन्स नॉट अवेलेबल इन केस ऑफ एक्सटर्न स्टोरेज क्लास, एक्सटर्न के केस में कभी भी किसी वेरिएबल का डिफॉल्ट वैल्यू डायरेक्टली इनिशियलाइज करना पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट वन फिफ्थ प्रॉपर्टीज, फिफ्थ रिक्वायर्ड प्रॉपर्टी क्या है इस केस में, मीन्स मेमोरी एलोकेशन और एरिया ऑफ द एलोकेशन और मेमोरी और एरिया ऑफ द एलोकेटेड प्लेस वेयर द वेरिएबल्स आर क्रिएटेड। वेरिएबल्स की बात करें केवल वेरिएबल नेम्स के बेसिस पर ऑब्जर्व करना पॉसिबल वेरिएबल्स मेमोरी के अंदर किस पार्टीशंस में क्रिएट होंगे, मे बी स्टैक एरिया, मे बी हीप एरिया, मे बी क्रिएटेड इनसाइड डेटा एरिया और मे बी इनसाइड सीपी मेमोरी कॉल्ड एज रजिस्टर्स। दीज आर द डिफरेंट डिफरेंट केसेस। नेक्स्ट वन सिक्स्थ प्रॉपर्टीज, सिक्स्थ प्रॉपर्टी क्या है, स्कोप ऑफ द वेरिएबल्स, स्कोप मीन्स किसी भी वेरिएबल्स के नेम के बेसिस पर आइडेंटिफाई करना पॉसिबल, वेरिएबल थ्रू आउट प्रोग्राम किस प्लेस पर एक्सेस करना पॉसिबल, किस प्लेस पर एक्सेस करना पॉसिबल नहीं हुआ। स्कोप मीन्स अ प्लेस वेयर वी कैन एक्सेस वैल्यू ऑफ द वेरिएबल्स, मीन्स थ्रू आउट प्रोग्राम जिस प्लेस पर वेरिएबल को एक्सेस करना पॉसिबल हो, पर्टिकुलर प्लेस कंसिडर हुआ स्कोप फॉर दैट वेरिएबल्स, अदरवाइज आउट ऑफ स्कोप। स्कोप पॉसिबल स्कोप्स क्या है, मे बी लोकल वेरिएबल्स कैन बी एक्सेस्ड विद इन अ ब्लॉक्स, मे बी विद इन अ ब्लॉक्स, मे बी विद इन अ प्रोग्राम और मे बी विद इन अ प्रोजेक्ट लाइक दैट। या डिफरेंट डिफरेंट स्कोप्स आर अवेलेबल। अगेन डेफिनेशन ऑफ स्कोप, अ प्लेस वेयर वी कैन एक्सेस वैल्यू ऑफ द वेरिएबल्स। लास्ट प्रॉपर्टी रिगार्डिंग एनी वेरिएबल्स, लाइफ ऑफ द वेरिएबल्स, लाइफ मीन्स लाइफ इज अ टाइम ड्यूरेशन बिटवीन मेमोरी एलोकेशन टू मेमोरी डी एलोकेशन, अ टाइम ड्यूरेशन बिटवीन मेमोरी एलोकेशन टू मेमोरी डी एलोकेशन और लाइफ मीन्स मेमोरी एग्जिस्टेंस ऑफ एनी वेरिएबल्स। मेमोरी एग्जिस्टेंस मीन्स जब तक वेरिएबल्स मेमोरी में एग्जिस्ट हो रहे हैं कंसिडर करेंगे एज अ लाइफ ऑफ दैट वेरिएबल्स, मेमोरी एग्जिस्टेंस। पॉसिबल लाइफ्स क्या होंगे, विद इन अ ब्लॉक्स और थ्रू आउट एग्जीक्यूशंस लाइक दैट। दीज आर सेवन इंफॉर्मेशन आर रिक्वायर्ड रिगार्डिंग एनी वेरिएबल डिक्लेरेशंस। नेक्स्ट थिंग्स देन हाउ टू सप्लाई द इंफॉर्मेशन टू द कंपाइलर अबाउट एनी वेरिएबल्स। टोटल रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन कितने किसी वेरिएबल के रिस्पेक्ट में दीजा, देर आर सेवन इंफॉर्मेशन, बट हाउ टू सप्लाई दी इंफॉर्मेशन टू द कंपाइलर, मीन्स दीज ऑल इंफॉर्मेशन आर रिक्वायर्ड एट कंपाइल टाइम टू द कंपाइलर्स। बिगिनिंग थ्री इंफॉर्मेशन कैन बी सप्लाइड By using data types, means beginning three information supply कैसे करें, based on data type. Data type means like character, integer, float, double and so on, etc. For examples, सिंपली अगर वेरिएबल नेम अवेलेबल देन वेरिएबल नेम्स के बेसिस पर कोई भी प्रॉपर्टी ऑब्जर्व करना पॉसिबल नहीं, लेकिन अगर मैंने इस केस में सप्लाई किया ओनली डेटा टाइप नॉट अ स्टोरेज क्लास, डेटा टाइप के बेसिस पर करेंटली इसके लिए बताना पॉसिबल, व्हाट इज द साइज ऑफ एक्स, साइज कितना होगा इसका 2 bytes इन केस ऑफ 32 bits इन केस ऑफ 16-bit कंपाइलर्स और 4 bytes इन केस ऑफ 32 और 64-bit कंपाइलर्स। सेम एज करेंटली एक्स के केस में किस टाइप के नंबर से या वैल्यू स्टोर कराना पॉसिबल होगा, होल नंबर्स और इंटीजर टाइप्स ऑफ कंटेंट्स, होल नंबर्स नेक्स्ट वन, लेकिन सभी होल नंबर स्टोर करना पॉसिबल है, नॉट पॉसिबल, मीन्स इसका रेंज क्या हुआ, -32,768 to +32,767। ये रिमेनिंग इंफॉर्मेशन ऑब्जर्व करना पॉसिबल, व्हाट इज द डिफॉल्ट वैल्यू नॉट एप्लीकेबल बेस्ड ऑन डेटा, व्हाट इज द
मेमोरी और एरिया, मीन से वेरिएबल किस प्लेस पर क्रिएट होगा नॉट पॉसिबल, बाद में डिस्कस करेंगे। प्रॉपर्टी आइडेंटिफाई कैसे करेंगे। सेवन एक्स का स्कोप क्या होगा, लाइफ क्या होगा, केवल डेटा टाइप के बेसिस पर है, वेरिएबल नेम्स के बेसिस पर ऑब्जर्व करना पॉसिबल नहीं। देन रिमेनिंग फोर इन्फॉर्मेशन सप्लाई कैसे होंगे, बेस्ड ऑन स्टोरेज क्लास वी कैन सप्लाई रिमेनिंग इन्फॉर्मेशन अबाउट वेरिएबल्स यूजिंग स्टोरेज क्लासेस। मीन्स फाइनली किसी वेरिएबल को डिक्लेयर करने के लिए रिक्वायर्ड क्या होगा, डेटा टाइप ऑफ द वेरिएबल्स और स्टोरेज क्लास। जनरल सिंटेक्स क्या है, स्टोरेज क्लासेस, डेटा टाइप, वेरिएबल नेम, वेरिएबल वैल्यू, दिस इज द डिफॉल्ट बेसिक सिंटेक्स ऑफ वेरिएबल्स क्रिएशंस। नेक्स्ट वन, सी लैंग्वेज के अगर स्टोरेज क्लासेस की बात करें, देयर आर फोर टाइप्स ऑफ स्टोरेज क्लासेस आर अवेलेबल इन सी। जैसे अगर डेटा टाइप्स की बात करें, सी लैंग्वेज के अंदर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के डेटा टाइप्स अवेलेबल, सिमिलरली डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के स्टोरेज क्लासेस अवेलेबल। फर्स्ट वन, देर आर फोर टाइप्स ऑफ स्टोरेज क्लास। फर्स्ट वन ऑटो स्टोरेज क्लास, सेकेंड वन रजिस्टर स्टोरेज क्लास, थर्ड वन स्टैटिक स्टोरेज क्लास, फोर्थ वन एक्सटर्नल स्टोरेज क्लास। एज वी नो इन सी लैंग्वेज देयर आर टू टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स आर अवेलेबल, लोकल वेरिएबल्स और ग्लोबल वेरिएबल्स। बिगिनिंग टू स्टोरेज क्लासेस आर एप्लीकेबल ओनली फॉर लोकल वेरिएबल डिक्लेरेशंस। मीन्स ऑटो और रजिस्टर स्टोरेज क्लास ओनली लोकल वेरिएबल या लोकल डिक्लेरेशंस के साथ यूज करना पॉसिबल, नॉट फॉर ग्लोबल वेरिएबल्स। लेकिन अगर स्टैटिक और एक्सटर्नल की बात करें, स्टैटिक एंड एक्सटर्नल स्टोरेज क्लास कैन बी अप्लाइड लोकल डिक्लेरेशंस एज वेल एज ग्लोबल वेरिएबल डिक्लेरेशंस, लोकल एज वेल एज ग्लोबल वेरिएबल्स। दीज आर इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी। दिस इज द डिफॉल्ट स्टोरेज क्लास फॉर लोकल वेरिएबल्स, दिस इज द डिफॉल्ट स्टोरेज क्लास फॉर ग्लोबल वेरिएबल्स। सपोज दैट अगर किसी लोकल वेरिएबल्स का कोई भी स्टोरेज क्लास अप्लाई नहीं किया, देन बाय डिफॉल्ट लोकल वेरिएबल्स के रिस्पेक्ट में डिफॉल्ट टाइप क्या हुआ, ऑलवेज ऑटो। ऑटो स्टैंड्स फॉर ऑटोमेटिक स्टोरेज क्लास। दीज आर फोर आर कीवर्ड्स इन सी लैंग्वेज। सेम एज अगर ग्लोबल वेरिएबल्स के लिए कोई भी स्टोरेज क्लास अप्लाई नहीं किया, देन ग्लोबल के रिस्पेक्ट में कंसीडर किया हुआ ऑलवेज बाय डिफॉल्ट एक्सटर्न। वी आर डिस्प्लेइंग ऑल प्रॉपर्टी रिगार्डिंग स्टोरेज क्लास इन नेक्स्ट सेशन।